कैसे? नमस्ते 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 नमस्ते। सर, नमस्ते। तो वी विल घर में स्टार्ट थोड़ा द काम चल सेशन। रहा है इसलिए आई एम गोइंग टू म्यूट। हाँ, इट इज कंप्लीटली फाइन सर, बट वेन एवर यू आर रिक्वायर्ड यू हैव टू अनम्यूट। प्लीज टेक नोट ऑफ दैट। वी विल स्टार्ट एज यूजुअल विद द चैंटिंग्स ऑफ 3 ओम का। Sitting erect with your back, keeping your shoulders proper. Let the chin be parallel to the floor. Closure of your eyes. Slowly inhale. Gently open your eyes. Thank you very much. Last class, we had done the Sahajoli and Amrauli completely, and we were about to start the practice of Shakti Chalana. So today we are going to start with Shakti Chalana, and please come to श्लोक नंबर 99 इनफैक्ट 98 98 यस वी हैड डन 97। इट वाज ओनली द कंटिन्यूएशन ऑफ द लास्ट व्हिच वी हैड डिस्कस्ड एंड वी हैड डन। ओके फाइन। सो द 99th वन सेज देह सिद्धिम च लभते वज्रोल्लाभ्यास योगतः तस्मात् पुण्यताम एव अयम योगः सुसिद्धित्यै। सो बाय द प्रैक्टिस ऑफ वज्रोली द बॉडी अटेन्स अ परफेक्ट कंडीशन, हेंस ओनली द एमिनेंट फॉर्चुनेट सक्सीड इन दिस योग। एमिनेंट फॉर फॉर्चुनेट मीन्स द वन हु हैज मेड देयर एबिलिटी एंड कैपेसिटी टू गो अहेड बाय प्रैक्टिसिंग वज्रोली एंड अटेन a level of perfection. The next is very interesting. Atha Shakti Chalanam. Now this right from shloka number 100 to the last, we will be learning about Kundalini Yoga to be more precise. And what all actions you can do in order to come to that state of Kundalini Yoga is what we are going to read and understand. कुटिलांगी कुंडलिनी भूजंगी शक्तिर ईश्वरी कुंडल अरुंधति च इति शब्दाः पर्यवाचकाः। दिस आर दी पर्यवाचक शब्द फॉर कुंडली। द वर्ड्स कुटिलांगी कुंडलिनी भूजंगी शक्ति ईश्वरी कुंडली एंड अरुंधति आर ऑल सिनोनिम्स। They are all synonym. You can find Kundalini being referred to as Shakti, as Ishwari, Kundali, or even Bhujangi in many places or in the many verses. So these are the synonyms. Academically, they are important, but for us, it may not be that important. But we need to know that whenever such kind of reference comes in future, we are going to understand that it is none other than Kundalini, the Shakti itself. Udghatayet kapatam tu yatha kunchikaya hatat kundali anya yatha yogi mokshadwaram vibhetayet. Mokshadwaram vibhetayet. One thing is very clear, that these practices will certainly prepare you to come to a state which is nothing but
लीडिंग योर सेल्फ इन टू द स्टेट ऑफ मोक्ष द्वार, दैट इज यू विल बी एबल टू अटेन मोक्ष, यू विल बी एबल टू नो योर सेल्फ, यू विल बी एबल टू अटेन सेल्फ रियलाइजेशन. उद्घाटयेत कपाटम तु यथा, जस्ट एज अ डोर इज ओपन्ड विद द हेल्प ऑफ अ की. सिमिलरली द योगी शुड ओपन द वे टू लिबरेशन विद द एड ऑफ हठ, और यू कैन से कुंडलिनी योग. मोक्ष द्वारम विभेदयेत, कुंडली अन्य यथा योगी मोक्ष द्वारम विभेदयेत. तो विद द हेल्प ऑफ दिस हठ योग, और यू कैन से विद द हेल्प ऑफ दिस कुंडलिनी योग, यू शुड बी एबल टू ओपन द डोर ऑफ व्हाट यू कॉल एज मोक्ष. येन मार्गेण गंतव्यं ब्रह्मस्थानं निरामयं मोक्षनाच्छाद्य तद्द्वारं प्रसुप्ता परमेश्वरी. दी परमेश्वरी कुंडलिनी स्लीप्स obstructing with her mouth the entrance to the path along which one has to go to the spotless abode of Brahman. So one thing is clear here. Now Parameshwari is none other than Ish Kundalini only. Sleeping, obstructing with her mouth the entrance to the abode, because it is holding on to the opening of the Sushumna with the opened mouth. With her mouth, the entrance of the path along which one has to go to the spotless abode of Brahman. The Shakti itself, that means the Prana, the Kundalini itself has to travel through that to which you are closing. Abhi ye conceptual knowledge hai. We need to understand that we are the reason for our ignorance. As simple. Humne hi apne moksh ke dwar ko ताला लगाकर पीठ लगाकर बैठे हैं, और हमको पता नहीं है कि हमारे पीठ पीछे मोक्ष का द्वार है, और हम बाकी जो देख रहे हैं वो तो सब वेदांत की माया है और सांख्य और योग की प्रकृति है. हमें जो है पुरुष तत्व समझ में ही नहीं आ रहा. दैट इज व्हाट इज अविद्या, दैट इज व्हाट इज इग्नोरेंस, दैट इज व्हाट इज माया. तो ये यहां पर उन्होंने क्लियरली बोल दिया कि आपको उसी कुंडलिनी को जागृत करते हुए वो पैसेज को क्लियर करना होगा, जिसके द्वारा आप अपने ईश्वर के साथ एक हो जाएंगे. तो परमेश्वर ईश्वर परमेश्वरी इस कुंडलिनी, दैट मींस द अदर वे यू आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ दैट ईश्वर ओनली. Only thing is that you have to realize that you are not this, but you are that. Now, the next sloka becomes very interesting. Now, this sloka has been into debates. In many conferences I have attended, and sometimes, many a times when the lectures on Kundalini Yoga has taken place, this is the point where people have come to some confusion, or you can say the clarity has not been given because people have different views. Kand urdhvam kundali shaktihi supta mokshaya yoginam bandhanaya cha mudanam yastam veti sa yogavit. The kundali shakti sleeping above the region of kand, above the region of kand, is there for the liberation of the yogis. Now, kanda means root. Above the region of the root, that means just slightly above the muladhar region, and the place of kundalini is there for the liberation of the yogis. It binds the ignorant to worldliness. The same place binds the people to desires, to ignorance, to worldliness. One who knows her is the knower of yoga. Ab hame कुंडलिनी के बारे में किताबी जानकारी तो हो गई है. किताबी जानकारी मिलने का मतलब यह नहीं हुआ कि यू नो कुंडलिनी. किताबी जानकारी का मतलब यह हो गया कि नायगरा फॉल्स किधर है, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहां है, एंड स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कहां है.
ये हम किताब पढ़कर जो है ना खाली मालूमात ले सकते हैं, लेकिन एक्सपीरियंस कब होगा उसका? जब हम खुद वहां अपने फ्लाइट का टिकट, अपने ट्रेन का टिकट लेकर वहां पहुंचेंगे और एक्सपीरियंस करेंगे कि भाई दिस इज द स्टैच्यू, दिस इज द प्लेस दैट आई वांटेड टू विजिट। सो फर्स्ट यू नीड टू गो टू दैट प्लेस टू विजिट, एंड विजिटिंग दैट प्लेस इज लाइक सेलेक्टिंग अ नाइस प्लेस ऑफ साधना, गोइंग एंड अंडरस्टैंडिंग एंड डूइंग बाधक तत्व साधक तत्व ऑब्जर्वेशन, प्रैक्टिसिंग रेगुलर आसनास एज पर द लर्निंग फ्रॉम द गुरु, पथ्य अपथ्य का पालन करना, वो जगह जहां पर रहना है ये सब ख्याल रखना कि वो कैसी है, किसी प्रकार के डिस्ट्रैक्शन या डिविएशन से प्रेरित नहीं है। फिर उसके बाद में आसन का अभ्यास शुरू करते हुए ब्रह्मचर्य मिताहार त्याग का पालन करना, वो करते हुए अपने ईगो को कम करते जाना। सुबह जब हम बात कर रहे थे ना, जब आशुतोष सर ने कहा कि ईगो का नाश नहीं हो सकता, ईगो का लय नहीं हो सकता, जो हम ये टॉपिक पे डिस्कस कर रहे थे, तो हमारे फिलोसॉफिकल कॉन्सेप्ट के अंदर एक अंडरस्टैंडिंग है, द इंडिविजुअल ईगो मर्जेस विद द यूनिवर्सल वन, और इंडिविजुअल ईगो इज द आत्मन और जीवात्मा, इट्स यूनियन विद परमात्मा इज लाइक यू नो लेटिंग गो ऑफ द इंडिविजुअल ईगो एंड मर्जिंग विद द यूनिवर्सल ईगो दैट इज परमात्मा। तो हियर आई वुड सेकेंड द थॉट ऑफ आशुतोष सर दैट यस द लय हैज हैपन, जहां नदी जो है सागर में जाके लयबद्ध हो जाती है, वैसी एक इंडिविजुअल आत्मा जो है अपने सागर रूपी ईश्वर में, या फिर आप कहेंगे कि परमात्मा में विलीन हो जाता है। सो दिस इज हाउ यू कैन गिव अनदर वे ऑफ इंटरप्रिटेशन टू द सेम अंडरस्टैंडिंग दैट वी वर गोइंग थ्रू इन दैट श्लोक नंबर 32-33। आई एम नॉट रिमेम्बरिंग द नंबर, बट वॉट वी वर टॉकिंग इन द मॉर्निंग, वॉट वी वर डिस्कसिंग इन द मॉर्निंग। सो हियर इट इज वेरी क्लियर कि द कुंडलिनी शक्ति इज स्लीपिंग अबाउट द रीजन ऑफ द कंद, एंड दिस कंद इज द रीजन फॉर बोथ। जैसे हम कई बार पुराणों में ये श्लोक आता है, और हमने इसी को जो है कई उपनिषद में भी पढ़ा है। आई थिंक वी इट इज देयर इन चांदयोग उपनिषद, और इट इज देयर इन आई एम नॉट रिकलेक्टिंग द नेम, मैत्रेयी उपनिषद में भी आई हैव रेड, आई मे बी डूइंग अ मिस्टेक हियर, बट द श्लोक इज ब्यूटिफुल। मनेव मनुष्यानाम कारणम बंध मोक्षयो, मन ही मनुष्य को बंधन में बांधने का कारण है, और इसी मन के द्वारा मनुष्य को मुक्ति मिलती है। बिल्कुल तो बंधन और मुक्ति, अब ये मन कहाँ लग गया, किसमें लगा? कभी कभी तो वो बाहर की दुनिया है, लेकिन यही आशिकी अगर कभी ईश्वर के प्रति डेवलप हो गई तब क्या करेंगे? तो फिर तो मन तो बंधन से मुक्त होकर कहीं और विलीन हो गया। तो हियर बंधना यच मूढ़ानां यस्तां वेत्ति स योगविद्, हियर वन हु नोज दिस दैट मन को अगर कभी इस तरफ लगाया तो आप बंधन में फंस गए, और मन को अगर उस तरफ लगा दिया तो एक ना एक दिन मुक्ति तो मिलनी मिलनी है, संत मुक्ति की शुरुआत हो गई। तो दिस इज हाउ वेरी ब्यूटिफुली इन दिस श्लोक वी आर मेड टू अंडरस्टैंड क्लियरली द स्टेट ऑफ माइंड एंड हाउ द इग्नोरेंस कैन बी ओवरकम बाय अंडरस्टैंडिंग द रीजन फॉर वेरियस डिजायर्स एंड हाउ वी कैन चेंज द कोर्स ऑफ द डिजायर्स टूवर्ड्स द वननेस विद द सेल्फ। सो दिस वॉज द एक्सप्लेनेशन देयर, एनी एडिशन दैट यू वुड लाइक टू मेक टू दैट? यस सर। Sir, but all along, you know, we think that it is our brain which will guide us. But here it is said it is the other one, it is at the root.
that power Yes. is lying at the root. It is not lying in the brain. How come? See, the root is the state of ignorance which is involved into the material world. And with the practice of Hatha Yoga, with the practice of Kundalini Yoga, you are going to go through a journey from the ignorance to light, Tamasoma Jyotirgamaya. So here we are going to make our buddhi, our mana enlightened. By because we are in the state of ignorance. Avaran aa gaya hai hamari buddhi par. Wo tark vitark vaad vivad ki state mein hai hi nahi. और इसीलिए हम वो जो कंद जो है जहां पर हमारी शक्ति बेस्ड है, हम ये सोच रहे हैं कि उसी से जो हम देख रहे हैं, कर रहे हैं, समझ रहे हैं, इच्छा की पूर्ति कर रहे हैं, यही चल रहा है, यही सही है. बट एट द सेम टाइम इट्स नॉट लाइक दैट. द मोमेंट यू आर डूइंग साधना एंड कमिंग टू दिस अंडरस्टैंडिंग दैट दिस इज द शक्ति विच इज रिक्वायर्ड टू बी कन्वर्टेड टू द अदर साइड, डाइवर्टेड टू द अदर साइड, दैट इज वेयर द बुद्धि इज ऑल्सो गेटिंग इग्नाइटेड. Or you can say opened up, or you can say ready to bring about the difference between the right and wrong, good and bad. So this is the shloka which is telling us about it. I hope it is being clarified now. You are mute, sir. No, my question is that how is it that the yogis discovered that that power lies at that point? All along we have been thinking that the power lies here, but what lies here is buddhi, and buddhi is not shakti. It is this shloka seems to suggest that shakti is something different than buddhi. See, here we are not talking about buddhi at all. We are talking about Shiva and shakti. Shiva is here. The Chandra, which is flowing into the body, and Kundalini is at the base. Since that Shiva Amrut, which is falling down and getting exhumed because of our ignorance towards the worldliness, we are not aware of it. It is not reaching, or it is not converting the Kundalini Shakti to rise up. But because this is all a conceptual knowledge, conceptual understanding, and Kundalini, when it is not getting that Chandra coming to it, as the Chandra is getting stationed over there and retained over there, there is the heat development in the body which activates or stimulates the Kundalini, which realizes that it needs to go up. So ultimately, the concept of buddhi, you can consider it with the Chandra Strava, which without our knowledge is continuously happening. Somewhere we have to connect it like that. I don't know whether I am able to connect to your understanding or not. But the buddhi concept is not considered here. The buddhi concept we can understand in Sankhya and in Raja Yoga of Patanjali. But here the concept is related to Shiva and Shakti, and it is always considered as Shakti as a part and parcel of Shiva. Aaj subah hi aapne Dampatti ka naam liya. The half masculine and the half feminine state of Shiva. The half feminine state has lost its identity with Shiva and got, in the flow of Maya, in the flow of ignorance, and not knowing where it belongs to. But now suddenly it has come to this understanding of the activation of the Kundalini, that it belongs to Shiva. And that journey to begin, need to be clearing the way. And the whole practice of Hatha Yoga, right from chapter 1 to chapter 2 to chapter 3, is also part and parcel of Kundalini Yoga, which prepares you for this state where the Kundalini is stimulated and it is about to go up. And then the Kundalini, as the feminine part of Shiva, gets united and becomes one. So we have discussed this earlier also. I am just adding it again, because this we discussed today in the morning. And again, what this shloka is trying to make us understand. I hope now it is clear.
Sarvabhai, so would it जी be accurate to say that the two polarities, one is here and the other is at the base, and they are kind of separate, and the whole idea of sadhana is to really help the other one move up so that the two unite here, and that is liberation. That is Kundalini Yoga as per this text. Right. Very true. And any yoga is basically there for liberation, no? Once you Yes, unite, I yes. mean, once the separation kind of gets This destroyed, you separate, will have separate. Ha, separation is Viyoga. And yoga is the union. That is where the efforts that we put in order to bring these two things together is somewhere the give different names given to yoga, whether it is Hatha yoga, whether it is mantra yoga, whether it is laya yoga, whether it is raja yoga. Ultimately we say union, but here we need to understand the union of what? The one which has been separated from itself. अब हम योग सूत्र में भी तो यही पढ़ते हैं ना, दैट यू विल रियलाइज दैट यू हैव अटेंड योर ओरिजिनल फॉर्म. दैट मीन्स वी हैव बीन सेपरेटेड फ्रॉम अवर ओरिजिनल फॉर्म. तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम्. स्वरूप क्या है आपका, आप नहीं जानते. दैट इज वाई द वृत्तिस. अब आपको अपने स्वरूप के साथ में एक होना है, तो बिकमिंग स्वरूप इज नथिंग बट रियलाइजिंग आई एम दिस. दैट इज द कंसेप्ट ऑफ वेदांत. तो व्हेन यू रियलाइज दैट आई एम ब्रह्मन, देन नथिंग एल्स एग्जिस्ट. देयर इज नो प्रोजेक्शन, देयर इज नो माया. तो दिस इज हाउ वेदांत, सांख्य योग, हठ योग ऑल कैन बी इंटरप्रेटेड. सी दे आर वन एंड द सेम थिंग, बट देयर इंटरप्रिटेशन एंड द वे ऑफ एक्सप्लेनेशन हैज बीन स्लाइटली हियर एंड देयर एंड डिविएटिंग. वी एज स्टूडेंट ऑफ योगा नीड टू अंडरस्टैंड द वननेस इन एवरी टीचिंग, बिकॉज एवरीथिंग इज लीडिंग टू द सेम. That's how we need to understand. So now we will go ahead with this clarity. And in the shlok number 104, though it is giving us a practical, structural understanding of the state of Kundalini, let me make you understand that it is a conceptual understanding. It is not that I cannot say it is not truly the right Akara of Kundali, but of course it is related to the ingredients or the constituents of Prakriti. That is the Maya or that is the Kundali. Kundali Kutil Akara Sarpavat Parikritita Sa Shaktishchalita Yena Samukto Natra Samshaya. The Kundalini or the Kundali is said to be coiled like a serpent, Sarpavat, Parikirtita, in the rest position. Sa Shakti Chalita Yena, one who is able to move this Shakti undoubtedly attains salvation. So, question yahi par hai, are we ready to move it? Are we ready to mobilize it? So when we say are we ready to mobilize it, why I am telling this, you know, because main to isko market hi bolta hu. In today's yoga market, there are many people who advertise and give a call, come, we will activate your Kundalini. Huh? They will, with their whatever you say efforts, they will activate your Kundalini. But are you ready to sustain the Kundalini? That is the question. भाई हम तो ज्वालामुखी की तरह शांत हैं, लेकिन जब ज्वाला फटने वाला होता है तो कई सालों से तैयारी शुरू हो जाती है. कई सालों की तैयारी तब कहीं जाके ज्वालामुखी फूटता है. तो क्या वो सालों की साधना हमने की है ताकि हमारी ज्वाला भी फूटे? वो मायने रखता है यहाँ पे. हठ योग इज द योग ऑफ एक्शन, वेर यू हैव टू गो थ्रू वेरी प्रैक्टिकल मीन्स. तो हियर वेन इट सेज कुंडलिनी और कुंडली कुटिल आकार सर्पवत,
it is in the coiled state. And if you go into the other books, it talks about the coiled state to 3.5 circle. And that 3.5 circle constitutes of sattva, raja, tama. As well as Brahma, Vishnu, Mahesha. It consists of Jagrut, Swapna, Sushupti. These three circles. When I talk about half, the half is the ending portion of that existence, which is like, you know, being existing in the ultimate sattva, where there is no chance for the grosser sattva, the rajas, as well as the tamas, to pull you out and bring you back into the ignorance. और वो हमको योग सूत्र में पहले चैप्टर में, सेकेंड चैप्टर में, तीसरे चैप्टर में हमको ये जान पड़ता है प्रज्ञा के माध्यम से. प्रज्ञा इज दैट अल्टीमेट नॉलेज. बाय बीइंग ऑन दिस साइड वी नो व्हाट वी आर एक्चुअली. वी आर जस्ट गेटिंग द इंफॉर्मेशन दैट आई एम पुरुष, आई एम ब्रह्मन, आई एम ईश्वर. वी आर जस्ट गेटिंग द इंफॉर्मेशन, बट यू हैव नॉट येट बिकम द वन. So when you let go that knowledge also, then you become that teacher. So here, we need to understand this 3.5 circle also, which is given in the other books, not here. So here, Kundali Kutila Akara Sarpavat Parikirtita Sa Shakti Chalita Yena, jisko ye Kundalini ki Shakti chalane aati hai. Yani, agar kabhi aap rozana ki subah subah utkar agar aap practice kar rahe hain, आप सूक्ष्म व्यायाम कर रहे हैं, आप सूर्य नमस्कार कर रहे हैं, आप सिंपल सिंपल आसन कर रहे हैं, आप कुछ और नहीं कर रहे हैं, बल्कि शक्ति को जागृत करने के लिए प्रयास कर रहे हैं. आज आपका प्रयास जो है 100 में, अगर 1 to 100 गिना जाए ना, तो आज आपका प्रयास है 0.01. मैं 0.1 भी नहीं बोल रहा हूं, इट इज 0.01. So we have to upgrade to 0.1 first. Then we are coming to 1. And then we are upgrading ourselves. So ye 0.01 se 0.1 pe aane ke liye aur 0.1 se 1 mein aane ke liye kai janm nikal jayenge. Ab Ashutosh sir bolenge iska matlab is janm mein to chance nahi. So believe me, what Vishnu is trying, or Jay Kumar is trying, or Sabir sir is trying, is to make you prepare for the next janma, so that in the next janma, the beginning is at the earliest for the sadhana and you attain the same. That is the beauty of being into yoga. That is the beauty of being into bhakti. That is the beauty of being into any kind of pure path towards yoga. Because now ignorance is shedding. Avidya is getting slowly, slowly removed. And lot of clarification has been attained. Unless this clarification comes, you cannot go ahead. So the next. Ganga Yamuna Yor Madhye Bal Randam Tapasvinim Balat Karena Gruhaniyat Tad Vishnoho Parampadam. The language which is used by Swatmaramji is slightly offensive sometimes. So here also he uses such kind of language. Ganga Yamuna योन मध्ये, यो मध्ये, योर मध्ये बाल रंडाम तपस्विनिम बलात्कारेण गृहणीयात् तद विष्णोः परम पदम. द पुअर एसेटिक विडो. अभी इसको विडो क्यों कहा गया? द कुंडली बींग सेपरेटेड, द फेमिनाइन बींग सेपरेटेड फ्रॉम द मस्कुलाइन इज लाइक बिकमिंग विडो. द वाइफ बींग सेपरेटेड फ्रॉम हर हस्बैंड. तो इसीलिए यहां पर ये विडो का शब्द आ जाता है. दैट इज कुंडलिनी विच इज इन द रेस्टिंग फेज. कुंडलिनी और कुंडली विच इज नॉट एक्टिव, विच इज इन द सुप्त अवस्था, इज लाइक अ विडो. इट इज रेस्टिंग बिटवीन गंगा एंड यमुना. द पुअर यंग एसेटिक विडो रेस्टिंग बिटवीन गंगा एंड यमुना शुड बी कॉट by force
since it is in the resting mode, we need to catch it by force. By force means what? Application of Hatha Yoga. The practice of Hatha Yoga is nothing but a kind of implications of force or the action to let this Kundalini get awakened. When you get it awakened, that means you have caught hold of it. That would be the highest stage that is of Vishnu himself. Vishnu, something to do with sustenance, something to do with mobility, something to do with the action going on. Now Kundalini being activated, we are achieving that state where we need to sustain ourselves and move ahead further and further and further. So here this is how we need to understand this statement and go ahead. Yes, sir. But what is the meaning of Ganga and Yamuna? The left nostril and the right nostril, unless they get clear, how come the middle one is going to get activated? It is the nostril, is it? Yes. Instead of saying nostril, we should say Shuni Nadi and Chandra Nadi, or you can even say the Pingala Nadi and Ida Nadi. That is Ganga and Yamuna. So from nose we are going to get the Kanda. It is lying at Kanda, no? Yes. So maybe we get it activated through the Muladhar Bandha. Muladhar is not the Bandha, but Mula is the Bandha. Mula Bandha is like to prevent the Apana traveling down. It has nothing to do with Kanda. It is there to stimulate the Kanda. But what happens is the Apana Vayu, which is based below the navel region, is directed outward, then you are not going to help the Kanda to get opened up and flow. Na? In order to stimulate the Kundalini Shakti, which is lying at the Kanda, we need to let the energy sources below, which are getting leaked to the earth, to get up. So from the grosser, we are going to settle. So that activation itself is, and this is going to happen with these two nadis, Ganga and Yamuna, which is right and left, which is Pingala Nadi and Ida Nadi. Okay. With these two only, we are going to catch hold of the Shakti and pull it up. Okay. And these two has to first stabilize. Okay. The Ganga and Yamuna, जो ये गंगा और यमुना में जो बाढ़ आई हुई है ना, पहले उसको रोकना पड़ेगा. अब आप बोलेंगे साबिर भाई, ये बाढ़ का मतलब क्या हुआ? तो एंजॉयमेंट ऑफ द मटेरियल वर्ल्ड इज नथिंग एल्स बट द बाढ़ इन द टू चैनल्स. दे हैव नॉट कम टू द स्टिलनेस. हमें इसमें स्टिलनेस में आना है. जब तक हम ये स्टिलनेस में नहीं आते, तब तक ये गंगा और यमुना शांत नहीं होते. और जब तक ये शांत नहीं होते, तब तक आपका सुषुम्ना एक्टिवेट नहीं होता. Is that clear, sir? Yeah. Right. Yeah. Sir, can I attempt one little simile to illustrate this Ida Pingala thing? Sure, please. Please correct me if I'm going the wrong way. Imagine a scissor. Right? Scissor के दो जो होते हैं ना, एक अंगूठे के लिए और एक उसके लिए होता है, और वो जाके एक पिवट में मिलते हैं और फिर उसके दो वो फाइनल जो निकलते हैं. तो आप यूं माने कि जो अपने मूल है, मूलाधार चक्र, जो सबसे मतलब जो एट द बॉटम ऑफ द स्पाइन, राइट, वहां पे ये दो जो सीजर के हैंड्स हैं वो दोनों स्थित हैं, राइट, एंड दे आर ट्रेवलिंग, मतलब, और जो द बॉडी ऑफ द सीजर है वो अप द स्पाइन चलती है और यहां आके, इसको आज्ञा चक्र कहते हैं, या आके वो सिजर का पिवट हो जाता है. मतलब ये जो है सर, ये यहां, ये दीज आर एट द बेस ऑफ द स्पाइन, दे ट्रेवल अप द स्पाइन और यहां समझिए आके वो
ये यहां पे आके ये मिल जाते हैं करंट्स, और ये जो चीज ये पार्ट है यहाँ, ये नॉस्ट्रिल से, ये जो है ये नॉस्ट्रिल तक, तो यहाँ इनफैक्ट क्रॉस ओवर कर जाते हैं। इसीलिए जो वो जो हेमिस्फीयर डोमिनेंस जो है, आप देखें, इसीलिए जो राइट ब्रेन है अपना वो लेफ्ट नॉस्ट्रिल से जुड़ा है फंक्शनिंग, और लेफ्ट ब्रेन जो है वो राइट नॉस्ट्रिल से जुड़ा हुआ है, बिकॉज यहाँ पे क्रॉस ओवर हो रहा है ना? तो ये एक चैनल है, प्राण का जो चैनल है नॉस्ट्रिल के थ्रू, उसमें ये जोड़िया पिंगला के डायनेमिक्स जो है वो चलती रहती है। बट यहां से यहां ना आके फर्ज कीजिए ये और सीधा ऊपर जाए, देन वी हैव अटेंड। पर ये दोनों को एट द एंड ऑफ द डे ये बीच की जो चैनल चलती है, ये हम अगर यहां दोनों स्थित रखेंगे, ये स्थिर रहेंगी दोनों, तो बीच की चैनल में एनर्जी को उठने का वो रहेगा, सहूलियत रहेगी। इनफैक्ट एट ऑल द चक्रास दिस क्रिस क्रॉस इज टेकिंग प्लेस, सो योर एलिवेशन इज फ्रॉम वन टू द अदर। हाँ हाँ, वो एक स्पाइरल के रूप में वो क्रॉस करते जाते हैं एक दूसरे से। यस यस, so that is there, the nice nice simile for understanding this. So that crisscross is like, you know, जैसे कि समझो अगर कभी ये आपकी सीजर है, हमने इसको ऐसे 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 करके ऊपर की तरफ जाना है, तो जब हम ऐसे ऐसे करते हैं सीजर को, तो वी आर गोइंग अहेड, एंड एज वी आर गोइंग अहेड एंड क्लाइंबिंग अप फ्रॉम वन प्लेक्सस और फ्रॉम वन चक्र और वन सेंटर टू द अदर सेंटर, वी आर ट्रेवलिंग एंड वी आर गोइंग अहेड। Ultimately, you go and meet up above, facing each other, and that is where the stabilization of the both Ganga and Yamuna is taking place, where no more bhedan is essential, and the what you call it as the Sushumna becomes active. The moment Sushumna has become active, the traveling through this passage of the Kundalini is very simple, very easy, because there is no other distraction making it stall over there. Yes, sir. What is the meaning of Tapasvini? Why Kundalini is referred to as Tapasvini? See, here, when we say as I told you, doing Tapa is nothing but going through the practice, going through the routine. When the Kundalini is exposed to Hatha Yoga, it is like it is experiencing tapasya. This tapasya is helping the Kundalini to catch hold of by force. That's what I said. With practice, you are catching hold of the Kundalini with force and allowing it to go through the Sushumna. And that is where we are coming across to the stage of Vishnu. Vishnu is like is the sustenance period of the traveling from the Mooladhara to the Ajna Chakra as you are going through. So this is the period in between the two. Is it getting clear, sir? Yes. Yes. Yeah. Okay. Sorry, bhai, if you will permit, I know we are taking up time, but perhaps yes, because this is such a fundamental question and a thing, sir. Let me try and relate one story, which will also juxtapose, or which will also kind of place yoga against some of the other systems, you know. So there is the story of, you know, Patanjali, Lord Buddha and Lao Tzu, right? All three of them were together and they were at this one edge of a stream and they had to cross to the other side, or the endeavor was how to get to the other side. So Patanjali said that, look, come, I'll help you walk across, you know, I will just help you walk on water and we can move to the other side. So, you know, obviously by all the vibhutis and all that, the powers that are acquired through tapasya, we can get to the other side. So Lord Buddha said,
अरे नहीं, इतना की एफर्ट की क्या जरूरत है, चलो अपन थोड़ा आगे चलते हैं। देयर यू नो द लेक इज एट द वेरी शैलो, और हम सिंपल ऐसे चल के चले जाएंगे, अपना इतना सब क्यों करते। तो लाउडसू कहते हैं, अरे इतना भी क्या करने की जरूरत है, दिस शोर इज द अदर शोर, अरे फर्क है, राइट? सो दीज आर द रिलेटिव एम्फेसिस ऑन एफर्ट एंड फोर्स दैट इज एम्प्लॉयड इन एटलीस्ट थ्री वेरी पॉपुलर यू नो काइंड ऑफ सिस्टम्स। ब्यूटीफुल, तो इट इज हाउ यू टेक इट। तो योग का जो सिस्टम है वो जो है इसको इसीलिए बार बार, और हठ योग हठ योग तो वैसे भी इज अ प्रिल्यूड टू रियाज राज योग, तो और भी ज्यादा फोर्स में विश्वास रखता है, और भी ज्यादा एफर्ट में विश्वास रखता है। तो मतलब अगर स्वातराम जी होते तो वो तो बोलते चलिए हम डिग करके चलते हैं। तो ट्रू, वेरी ट्रू। हाँ, तो शायद इस वजह से वो मतलब देखिए, जब तक वो अभ्यास और वैराग्य, ये दो बेसिक टूल्स कहे गए हैं, तो ऑब्वियसली टाओइज्म इज स्टार्टिंग फ्रॉम वैराग्य, सेइंग कि आप मतलब दैट इज अल्टीमेट, आपको एक बार अंडरस्टैंडिंग आ गई, इनसाइट आ गया, तो अपने आप द होल फिजियोलॉजी फॉल्स इनटू प्लेस, यू नो, बिहाइंड द चेतना, चेतना से बुद्धि, बुद्धि से मन, मन से यू नो फिजियोलॉजी, ये अपने आप फ्लो हो जाता है। लेकिन क्योंकि हमारे को वो एक्सेस नहीं है, वो पर्सपेक्टिव हम अडॉप्ट नहीं कर पाते, तो इसलिए हम दूसरी साइड से शुरू करते हैं। तो हमें मालूम तो है कि भाई देखो, ये जो हम जिस तरह से हैं वो बड़ी अननेचुरल स्टेट है, लेकिन अपने जो जो लेयर्स ऑफ कंडीशनिंग सो स्ट्रॉन्ग, तो उसको तोड़ने के लिए अपन पूरा एफर्ट करने की कोशिश करते हैं। सो वाई दिस वाई वॉज अ सच अ स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट कि भाई यंग एसेटिक विडो को बिल्कुल बलात्कार करके और उसको यू नो ले जाते हैं, इज जस्ट वन वैलिड मेथड अमंग द स्पेक्ट्रम ऑफ मेथड्स दैट आर पॉसिबल फॉर द सेम एफ थिंग टू टेक प्लेस। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू, वेरी गुड एक्सप्लेनेशन सर, थैंक यू। सो दिस इज हाउ यू आर इनटू द स्टार्टिंग ऑफ द कुंडलिनी योग। आगे वो क्या कहते हैं, इड़ा भगवती गंगा पिंगला यमुना नदी, इड़ा पिंगला योर मध्ये बाल रंडा च कुंडली। द गॉडेस गंगा इज इड़ा एंड द रिवर यमुना इज पिंगला एंड द बाल रंडा कुंडली इज बिटवीन देम, दैट इज द सुषुम्ना, एज इट इज गोइंग टू ट्रैवल थ्रू द सुषुम्ना नाड़ी। सो हियर इफ एज एक्सप्लेन, द नेक्स्ट इज गिविंग यू द प्रैक्टिकल एक्सप्लेनेशन ऑफ इट। उच्छे प्रगृह्य भुजंगी सुप्तां उद्बोधये च ताम निद्रां विहाय सा शक्तिर ऊर्ध्वम् उत्तिष्ठे उत्तिष्ठते हठात्। अ योगी वन हु डिजायर्स टू अवेकन द स्लीपिंग भुजंगी और भुजगी शुड कैच हर बाय द टेल, देन द शक्ति विल बी अराउज्ड फ्रॉम द स्लीप एंड राइज अपवर्ड विद द फोर्स। देन द शक्ति विल बी अराउज्ड फ्रॉम द स्लीप एज इट वॉज इन द सुप्त अवस्था, इट विल बी एक्टिवेटेड, इट विल बी अवेकन्ड एंड इट विल स्टार्ट अराइजिंग अपवर्ड विथ फोर्स। बट वॉट वी हैव बीन टोल्ड दैट दिस भुजंगी शुड बी कैच होल्ड बाय द टेल। वेन एनी सर्पेंट वंस इट इज हेल्ड बाय द टेल, इट बिकम्स यू नो वो आधा लाचार हो जाता है। दैट हेल्पलेसनेस कम एनी एनी स्नेक यू सी, इफ यू सी द स्नेक कैचर्स यू विल फाइंड दैट आफ्टर हैविंग कंट्रोल ऑन कुंडलिनी दे विल कैच होल्ड ऑफ कंट्रोल ऑफ द स्नेक, दे विल कैच होल्ड ऑफ द स्नेक बाय द टेल एंड लिफ्ट इट अप।
once the tail is lift, when the once the snake is lifted up by the tail, the snake is not able to do any kind of thing, and it is under the grip, and then the snake catcher puts it into his bag and takes it away. So this is how we need to understand this concept, because this is practically oriented thing, and it has nothing to do with everything that has been said. Now Ganga and Yamuna ka word le liya gaya aur Kundalini Balaranda beech mein bataya gaya. So we have to understand that these yogis may be practicing in that northern India where the Ganga and the Yamuna is flowing. तो यमुना नदी एक तरह से फ्लो होती है, गंगा नदी एक तरह से फ्लो होती है, और हमने तो कई जगह पर यह भी सुना कि गंगा यमुना सरस्वती, तो जो बीच का जो मार्ग है उसको नाम दे दिया सरस्वती, जहां दोनों मिलकर बहना शुरू कर देते हैं। तो ये जो कंसेप्ट है, इट इज ट्राइंग टू मेक अस अंडरस्टैंड कि सच काइंड ऑफ कंस्ट्रक्शन, सच काइंड ऑफ मैपिंग इज एग्जिस्टिंग इन अवर बॉडी, एंड वी नीड टू ओवरकम दैट फ्लो and make it universal one liner through the Sushumna Nadi, and that is what we are going. Now see the next. Avasthita cha eva phanavati sa pratascha sayam prahara ardhamatram prapurya suryat paridhana yuktya pragruhya nityam parichalayan niyam Parichalaniya. Is it that you are doing it only one time and you are able to activate the Kundalini and have a hold on it? For your information, no. That is only a part of the beginning. Here it is clearly said. Avasthita cha eva phanavati sa pratascha sayam prahara ardhamatram. Prahara ardhamatram. Now here see, inhaling through the right nostril, one should catch the light, puts a sword in its sheath and moves it obviously into the Sushumna daily, morning and evening. Pratascha sayam prahara, praharardha matram. You are doing prahar on it. You are doing prahar, catching hold of it, as if you are putting a sword in its sheath and moving it skillfully, daily, morning and evening. And it says, for about an hour and a half. Ardha matram is this 1.5 hours. Prapurya suryat paridhanam yuktya. Pragu here nityam parichalaniya. So you can activate Ida and Pingala, and with Ida and Pingala you can stimulate the Kundalini, catch hold of it nicely, and as you have done that, please do this holding and catching of the Kundalini morning and evening with force. Many a times when we come to understanding of such explanation, then many people, when they say that Hatha Yoga is the yoga of force, so that is simplified, that is clarified. But let me tell you again, the Hatha word should not be understood as with force. That is where we may go wrong. Ha and Tha, they are the Surya and Chandra. And bringing about the activation of Surya and Chandra to make the Kundalini get activated and rise up is the ultimate goal and aim of the practice of Kundalini Yoga. Okay. So, sir, would you like to share or ask anything here? We should go ahead. Okay. Fine. So now, yes. Okay. So, Anulom Vilom is. Both in terms of what we have seen over these last few years, what has been presented as, if there is no other technique or that you can practice, but you just do Anulom Vilom. And I think in one of the chapters, I think the second chapter perhaps, it also said do it 4 times a day for 80 cycles and, a lot of vyadhis.
So is anulom vilom by itself a good starting point for this process, or that is only preparatory and we still not even begun? When you say anulom vilom, I will prefer to say Nadi Shuddhi as the starting point, and developing mastery in it is becoming anulom Right, okay, fair enough. vilom. Fair enough. So anulom vilom, as explained in Gherand Sanhita, it talks about the Sahita Kumbhaka, which is required for the stimulation of the Kundalini and to rise up. And the alternate nostril breathing has been explained in the Sahita, but that is the version of Gherand Sanhita. In that, the word anulom vilom comes in for alternate nostril breathing. If you go to the Ashtakumbhaka of Gherand Sanhita, in the first Kumbhaka, that is Sahita Kumbhaka, the word anulom vilom comes in, which tells us that this alternate nostril breathing, first Nadi Shuddhi was already done. But in spite of Nadi Shuddhi being done, here you are talking about anulom vilom as Sahita Pranayama, which is like the beginning for the others, other Kumbhaka. So Nadi Shuddhi as a base for anulom vilom to start, and anulom vilom as the base for other Kumbhakas to become stable. You Okay, have to take it like that. so which is to say that Nadi Shodhan is an appropriate starting point for this whole whole discipline of Kundalini Yoga. Yes, I would like, since you have picked up the topic, I remember once when I asked Guruji how it should be how it should be placed in our sadhana as a beginner. So Guruji explained very well, and I don't mind telling this now. I should have told this in the chapter of pranayama itself, but since you have raised that word, let me tell you here. Though I might have explained to you in a short manner, Guruji said, "Sabir, you should start practicing alternate nostril breathing without retention of the breath in. First, initially do equal breathing, that is 1:1 ratio, for at least 2 weeks. And that 1:1 ratio can be 4:4, can be 6:6, or can be 8:8. Okay. For 2 weeks, having done this practice, and he used to say that you have to do it very regularly every day. If possible, do it 2 times a day. He never said to do 4 times, because he said if telling you to do 4 times is going to be unfair because the kind of life we live. So if possible, two, or at least once. If possible, 25 to 50 cycles, or as per your ability and capacity. So he was not dictating on the number of cycles that we are supposed to do. He used to say, अंदर से आवाज आएगी, रुक जाओ और आराम करो, तो रुक जाना. आपको ऐसा लगेगा कि आपका शरीर ही बोल रहा है कि नाउ लेट अस स्टॉप हियर. तो दैट टाइम स्टॉप, बी वेरी पीसफुल फॉर अ वाइल, और डू शवासन. ही यूज टू से दैट. आफ्टर सेकेंड वीक, थर्ड एंड द फोर्थ वीक शुड बी इन्वॉल्व स्लोली विद द रेशियो ऑफ 1:1.5. That means if you are inhaling 4, your exhaling should be 6. If you are inhaling 6, your exhalation should be, you can say, 9. If you are inhaling, that is Puraka, as 8, then obviously your exhalation should be 12. Now, if the ratio here is 1:1.5. 1 month done. Second month starts. Again, in the second month, first 2 weeks, he was very clear with the understanding that even if you feel that I can do 1:2 ratio in the third and the fourth week of the month, don't do it. आपको ये क्लियर होना चाहिए कि आई नीड टू ट्रेन माई बॉडी टू बिकम अकस्टम टू दैट एंड नेवर गो बैक. That customization is very important. And after that, when you do 1:2 in the first 2 weeks,
of the second month, then the ratio becomes like 4, 8, 6, 12 or 8, 16. And then you are continuing doing like this for the whole 2 months. And he was so of suggestion, if possible, try to do whole 3 months without retention. Some people will take 8 weeks to 9 weeks to come to that ability of 1:2 ratio in a very peaceful, without any force or without any jabardasti to exhale that long or inhale that long. Now you will be doing it by yourself because you have conditioned your ability and capacity and your system for that. Now done 2 to 3 months, he said, you can start introducing the kumbhak phase without bandha. Kumbhak phase without bandha in your practice. Now this is the 3rd month or 4th month. Either by the end of the 3rd month or by the start of the 4th month, you can start doing the introduction of kumbhaka. But I am not calling it as kumbhaka now. I am calling it just as retention. Why? Because the bandhas are not to be applied there. If Jalandhar bandha or Udiyan bandha is not being applied, let us not call it kumbhaka at all. We will just say retention of the breath in or holding of the breath in. And now here he says, as you inhale to the count of 4, try to retain the breath in to the count of 4 without bandha and exhale to the count of 8. Slowly, slowly, go ahead and make it after 2 weeks, inhalation to the count of 6 and retention of the breath to the count of 6. An exhalation to the count of 12. Again, he says, after 2 more weeks, as you are sustaining in it, make it 8, 8, 16. Ab aap gaur se suniye. 8, 8, 16 ho gaya. Now, what he is saying, you know, once you have made yourself able enough to do it 8 inhalation, 8 retention and 16 exhalation, then remember that now you are ready for 1:2:2 ka ratio. So when you start in the 5th month, the first 2 weeks, he says, now inhale 4 and retain the breath into for 8 counts. See the beautiful conditioning way. Inhale 4 counts, retain the breath in for 8 counts and exhale for 8, and then says, now make it 6, 12, 12, make it 8, 16, 16. The moment you are confident enough that you are able to do 8, 16, 16, by that time the 5th month is over, you are in your 6th month. 2 weeks he was trying to make us understand and move ahead. So when you are in your 6th month, you are ready to do 4, 16, 8. क्योंकि आपने 8, 16, 16 करके अपने आप टेबल बना दिया. तो जब आप 4, 16, 8 करते हो ना, तो कोई भी आपको परेशानी नहीं होती है. You feel, aha, it is so easily happening. क्योंकि when you are doing 8 inhalation, the volume of air going into the lungs is more. So retaining it for a longer time will be difficult. But when you inhale for 4 counts and retaining it for 16 counts, it will be easier. See the technique of the algorithm which he went ahead with the understanding and making us go through that system. Aaj main jab aap logon ka pranayam leta to main aap logon ko bolta 1:1:2 ka hi ratio rakho, not more than that. Because we are still in the first stage. So now when you have the confidence of doing it 4, 16 and 8, you will be able to do 6,
24 and 12. Easily in the next 2 weeks, you will be able to do 8, 32 and 16. The moment you are able to do 8, 32 and 16, then he said, now you are ready to apply your bandhas, the chin lock and the abdominal lock. Now, this is sadhana. This is not just the information ki humko kya karna hai. This is truly the sadhana. And by now, the sixth month is over. You are entering into the second half of the year. Vasant Ritu se jo shuruaat ki thi, ab Sharad Ritu ke andar aage badh rahe hain. So, by the time the August thing was happening, now you are in February, March. To February, March ka tab tumhara practice start hoga. So you will start. Matlab 6 mahina le lo minimum band lagane se pehle. Ab aapne band lagana shuru kiya. To jab aap band lagate to wo bolte hai 4 se shuru karo. When you are doing 4 with puraka, apply 16 with bandhas and do rechaka with 8. And this way go up to 8, 32 and 16. और इस तरह से करते करते ऑलरेडी आपको 3 महीने निकल जाएंगे बंद के साथ में. तब कहीं जाके आपकी एबिलिटी आ जाएगी कि नाउ आई शुड डू बियॉन्ड 8. तो फिर बियॉन्ड 8 द टाइम कम्स फॉर 10, 40 एंड 20. देन द टाइम कम्स फॉर 12, 48 एंड 24. जब तुम आओगे तो एक साल पूरे लग जाएंगे तुमको कन्यासी के लेवल में आने के लिए. हमने पहले पढ़ा ना, कनियसी भवेत स्वेदः कंपो भवति मध्यमः उत्तानम स्थितिम आपनोति. यू विल बी बिकमिंग वन विद द ब्रह्मन इटसेल्फ इन द उत्तम. सो इन द उत्तम स्थिति दैट इज हैपनिंग. बट हियर व्हाट इज कनियसी 12 48 24. तो ये लाने के लिए हमने रोजाना, नो संडे हॉलिडे, देयर इज नो संडे, नो दिवाली, नो 26 जनवरी और 15 अगस्त. साधना मीन्स साधना, इट हैज टू हैपन एवरी डे. जैसे रोज खाना खाना और नाश्ता करना भूलते नहीं हो, वैसे ये रोज करो. और कितने सारे कंडीशन उन्होंने रखे थे. सुनील भाई, मैं अगर आपको बोलूंगा तो आप बोलेंगे सही में वो योगी है. नॉट नॉट डूइंग द प्रैक्टिस अंडर फैन, नॉट डूइंग द प्रैक्टिस इन ओपन एयर, not doing the practice in air conditioned room, not doing the practice with chaotic state of mind or surrounding. अब कभी कभी जब मैं ये बात किसी स्टूडेंट को बोलता हूं तो वो बोलता है इसका मतलब ये मेरे लिए है ही नहीं, छुट्टी, ऐसे कहता है वो. बोला ऐसा नहीं है, कभी ना कभी तो शुरुआत करनी होगी ना. आज नहीं तो कल आपको शुरुआत करनी है. तो कल करने के बजाय आज ही क्यों ना करो. तो दिस इज द साधना विच वी आर टॉकिंग अबाउट. नाउ आशुतोष सर अंडरस्टैंड, अगर इस तरह से आपने साधना की तो क्या आपका कुंडलिनी अवेकन नहीं होगा? पक्का. इन फैक्ट ऑल दैट इज विच इज बीन सेड, वपु कृशत्वम वदने प्रसन्नता नाद सुटत्वम नयने सुनर्मिले अरोगता बिंदु जयो अग्नि दीपनम, ये सारे लक्षण आपके अंदर दिखने लगेंगे. और सुबह अगर आप कर रहे हैं, शाम को आप कर रहे हैं, दोपहर में आप कर रहे हैं, आधी रात में आप कर रहे हैं, और वो भी 12, 48 और 24 के हिसाब से कर रहे हैं, तब मैंने आपको कहा था कि इट विल कंज्यूम 14 आवर्स ऑफ योर डे, 3.5 इन द मॉर्निंग, 3.5 इन द आफ्टरनून, 3.5 इन द इवनिंग एंड 3.5 एट लास्ट. सो व्हेन वी आर कंज्यूमिंग दिस 14 आवर्स थ्रू आउट द डे, आई टोल्ड You asked me, फिर खाएंगे कभी, सोएंगे कभी, घूमेंगे फिरेंगे कभी. तो पहली बात तो यह है कि नींद का प्रमाण इतना कम हो जाएगा. आइडियली यू रिक्वायर ओनली 2 hours ऑफ स्लीप. यू विल फाइंड दैट यू आर स्लीपिंग बिटवीन 10 to 2 ओनली, और ब्रह्म मुहूर्त में उठकर बैठ जाते हो रेडी फॉर साधना. जब शरीर के अंदर मल ही नहीं होगा तो मल को बाहर निकालने के लिए जगह ही किधर है? There is no reason for going to the toilets. Body is very much pure. और जहां पर शरीर को हम वो ऊर्जा दे रहे हैं तो डायरेक्ट प्राण के द्वारा मिल रही है.
तो फिर हमको खुराक बादाम काजू खा के या फिर ये दाल भात खा के उसको शरीर को सस्टेन करने की जरूरत महसूस नहीं होगी, आपको भूख ही नहीं लगेगी। तो इतना सारा जो टाइम है, समझो सुबह 20 मिनट हम नाश्ते करने को लगाते हैं, दोपहर में 20 मिनट हम लंच करने को लगाते हैं, शाम को 20 मिनट शायद हम डिनर करने के लिए या चाय पीने के साथ साथ, ये तो 1 घंटा जो हमारा उसमें जाता होगा वो भी सेव। और ये जो स्थिति जब आ जाए तो इंसान के पास वो शक्तियां, वो विभूतियां, वो पावर्स आ जाती है कि वो सामने वाले को किसी को भी देखता है ना तो उसको ऐसा लगता है इससे बात करूं, नहीं तो वो बोलता है इस मूर्ख से क्या बात करूं, साइलेंस रहना अच्छा है। गौतम बुद्ध भी यही करते थे, कई सवाल ऐसे उनके सामने आते थे तो उनको ऐसा लगता था इसका जवाब देने का कोई मतलब नहीं है, साइलेंट रहो। वो स्थिति हमारी हो जाती है, और उस स्थिति से भी हमको आगे जाने के लिए कहा है, मध्यम में आने के लिए कहा है, और फिर उत्तम में आने के लिए कहा है। तो दिस इज साधना। अब वो आने के, और ये चीज को बनाने के लिए हमको पहले बहुत कुछ करना है, सूक्ष्म व्यायाम करना है, सूर्य नमस्कार करना है, आसन का अभ्यास करना है, आसन करते करते शरीर को दृढ़ता प्रदान करनी है। और वही हमने नाड़ी विशुद्धि में पढ़ा कि एक बार तुमने इस तरह से अगर कभी पूरक और रेचक और कुंभक के साथ में प्रैक्टिस करना शुरू कर दिए तो आप अभी भी आप सेकंड चैप्टर में अपने नाड़ी शोधन के जो श्लोक दिए हैं उसमें पढ़ सकते हैं, जस्ट बाय डूइंग दिस पूरक कुंभक एंड रेचक ऑफ नाड़ी शुद्धि यू विल फाइंड दैट यू आर बिकमिंग स्ट्रॉन्गर एंड स्ट्रॉन्गर एंड स्ट्रॉन्गर एंड स्ट्रॉन्गर। यू कैन बेंड द आयरन रॉड विद द हेल्प ऑफ योर ओन हैंड्स और योर ओन बॉडी, दैट काइंड ऑफ शक्ति कम्स टू, इतने पावरफुल हो जाते हैं। अभी तो कोई दंड बैठक नहीं हो रहा, कोई डंबल्स उठाना नहीं हो रहा, कोई बारबल उठाना नहीं हो रहा है। यू आर नॉट मेकिंग योर सेल्फ अ सिल्वेस्टर स्टॉलन, बट स्टिल यू आर मच मोर पावरफुल देन दैट, बिकॉज द इनर विल, द प्राण शक्ति इटसेल्फ हैज बिकम सो वन विद द नेचर दैट इट इज एबल टू अडैप्ट टू द पावरफुल सिचुएशन, एंड दैट इज वेयर द कुंडलिनी गेट्स अवेकन्ड। सी द रीजनिंग, द कनेक्शन ऑफ द मोबिलाइजेशन ऑफ द कुंडलिनी, एंड दैट्स वेयर द गंगा द यमुना दे बोथ आर विथ फोर्स ब्रॉट अंडर कंट्रोल। जब फोर्स की बात होती है ना तो ये तपस्या की बात हो रही है, इट इज नॉट फोर्स दैट वी थिंक जबरदस्ती पकड़ के खींचा। जब बाल अरंडा भी वो कहते हैं कि बलात्कार है ना, यू बलात्कार मतलब वो लिटरली वो आना नहीं चाहेगा और आप उसको खींचेंगे, ये एक मतलब कैसा है कि दिस इज श्लोक ना, तो समटाइम्स सच काइंड ऑफ एग्जैगरेशन ऑफ लैंग्वेज इज यूज इन ऑर्डर टू मेक यू रियलाइज कि दिस काइंड ऑफ तपस्या इज नीडेड सो दैट दिस काइंड ऑफ स्टिमुलेशन विल हैपन। दिस इज द ब्यूटिफुल एक्सपीरियंस दैट वन कैन गो थ्रू। अब यहां पर तो मैं सर का लेक्चर सुन के और लेक्चर दे दे के मेरी तपस्या हो रही है, प्रैक्टिस तो कुछ नहीं हो रहा सर, हकीकत में बोलता हूं प्रैक्टिस तो हम उतना ही कर लेते हैं, 20-25 मिनट कर लिया हो गया, आधा घंटा कर लिया हो गया, पूरे दिन के लिए छुट्टी मिल गई, बट दैट इज नॉट द तपस्या, दैट इज ओनली वो हमारा जो स्वधर्म है ना टीचर होने का वो निभा रहे, लेकिन प्रैक्टिस होने के साथ साथ हठ योगी का जो स्वधर्म है वो अभी पता नहीं अगले जन्म में ही पॉसिबल होगा। दिस इज वेयर ओनली द नॉलेज हैज बीन सीक्ड, बट नॉलेज सीकिंग एंड पुटिंग इट इन टू प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस इज टू डिफरेंट थिंग, दे आर वे अपार्ट फ्रॉम ईच अदर, एंड वी हैव टू यूनाइट देम टूगेदर एंड गो अहेड। उसके लिए ये सारी चीजों से बाहर आना पड़ेगा कि मैं टीचर हूं, मुझे टीचिंग करना है, अगर मैं नहीं सिखाया तो मेरे से अच्छा हठ योग मेरे बच्चे किससे सीख पाएंगे, ये तुम्हारा ईगो है। वो हमारे गुरु जी हमेशा बोलते थे गांधी आए चले गए, नेहरू आए चले गए, सरदार आए चले गए, लेकिन हिंदुस्तान आज भी उनसे ज्यादा अच्छा कर रहा है, तो तुम ऐसे मत समझो कि तुम्हारे वजह से हो रहा है, तुम्हारे बाद भी बहुत अच्छा होगा। बिल्कुल सर, दिस इज हाउ द होल थिंग हैज बीन, आई हैव डिवोटेड दिस होल 15 मिनट्स फॉर दिस एक्सप्लेनेशन, सॉरी वी फॉरगॉट दैट कुंडलिनी योग एंड शक्ति चालन है, नाउ ओनली नहीं फाइव नहीं मिनट्स नहीं आर। हाँ हाँ सर, एक और चीज, हाँ ये जो रात में कहते हैं कि रिटेंशन रात में नहीं करनी चाहिए, रिटेंशन ऑफ ब्रेथ, जैसे मैंने अपना नाड़ी शोधन में बिटवीन सनराइज एंड सनसेट तो बिल्कुल ठीक है, देन वी कम टू दैट स्टेज, बट इज इट ट्रू कि
व्हेन द सन इज डाउन तो ब्रेथ को रिटेन नहीं करना चाहिए, ऐसा कोई वो है अपना? ऐसा क्यों बोलते हैं मालूम है? दैट इज बीइंग टोल्ड, दैट इज बीइंग टोल्ड फॉर पीपल हु आर कॉमन लाइक यू एंड मी. व्हाई? बिकॉज वी आर इन्वॉल्व इन सो मेनी एक्टिविटीज ऑफ वर्ल्डली मैटर्स. हम लोगों का कई लोगों से संपर्क है, हम खाना पीना कर रहे हैं, हम सोना जागना कर रहे हैं, हम जो है हमारे एस्पिरेशंस को रीच करने के लिए जो जरूरत वाली चीजें वो सारी कर रहे हैं. तो व्हेन वी आर इन दिस प्रोसेस वी नीड दैट रेस्ट टू द बॉडी विच इज बियॉन्ड द व्हाट यू कैन से कॉन्शियस रिलैक्सेशन, बट द रिलैक्सेशन ऑफ द बॉडी इटसेल्फ. तो इसीलिए जो है रात के समय जब आपको आराम करना चाहिए, शरीर को किसी भी प्रकार की एक्टिवेशन कहो या फिर मेहनत कहो या फिर इन्वॉल्वमेंट कहो, वो नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि ऑटोमेटिकली द तामसिकता इन द बॉडी विल टेक ओवर यू. अगर आप रात को जागना भी चाहेंगे ना तो आप करके ऐसे जागेंगे आप जबरदस्ती, और उस स्थिति में फिर आपको नहीं करना चाहिए. दैट इज वेयर यू विल ब्रिंग इम्बैलेंस इन द थ्री दोषस ऑफ योर ओन बॉडी. अगर एक एक रात भी अगर आप जागते हैं जबरदस्ती से, आपके शरीर के अंदर इंबैलेंस आ जाता है, दूसरा दिन भी आपका डिस्टर्ब्ड हो जाता है. तो सबसे पहले तो हमारी वो तामसिकता को हमको कम कर. फ्रीज हो गए क्या? हाँ शायद इंटरनेट का कुछ इश्यू होगा। हाँ इश्यू है कुछ। आज सर ये फ्रॉम अ प्रैक्टिकल एक स्टार्टिंग पॉइंट के तौर से आज बहुत ही अच्छा एक्सपोजिशन हो गया। चीजों का डिस्कशन नहीं होता है ना, हाँ जी नहीं तो हम ऐसी बातों के बारे में बोलते नहीं है. फ्रॉम व्हाट आई हैव बीन एबल टू गैदर। हाँ आई लॉस्ट द कनेक्शन देयर. हाँ श्योर सर, यस यस सर। हाँ तो सर ये ऐसे सारी बातें. हाँ बोलिए, हाँ बोलिए. कोई वो निषिद्ध नहीं है कुंभक रात में, सब्जेक्ट टू ग्रेडेशन योर फिजियोलॉजी बीइंग रेडी। यस यस बात है ना, केवल बस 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 ऐसा तो नहीं क्योंकि सूर्य नहीं है आकाश में तो इसलिए कुछ ऐसा कुछ नहीं। इन इन फैक्ट हठ योग की सारी साधना रात में ज्यादा की जाती है, दिन में कम. हाँ जो मैंने आपको पहले का मेरा एक्सपीरियंस बताया कुंभ मेले का, हाँ तो उसमें तो इट वाज क्लैरिटी गिवन कि वी डू मोस्ट ऑफ आवर साधना इन द नाइट नॉट इन द डे. तो दैट इज द ट्रूथ अबाउट इट. वैसे क्योंकि सर एनीवे एक्चुअली बिल्कुल हाँ, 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 और टाइम हो गया। नहीं, टाइम हो गया, वी विल अभी 15 मिनट है अपने पास तो उसमें उसमें डिस्कस करेंगे जी. पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णम् आदाय शिष्य शांति शांति।
सो अभी इस बार अपन फॉर द वीक गॉन बाय प्रैक्टिस में तीन ही है, तो मैं लेट मी बिगिन विद योर परमिशन. प्लीज प्लीज. सो आई दिस वीक, क्योंकि नाउ मोर लेस पीक विंटर इज ऑन द अदर साइड, और अब हम थोड़ा सा स्प्रिंग की तरफ इस हफ्ते से आना शुरू हुए हैं, मेरे एक्चुअली मन में ये जागृत हुआ कि भाई अब जो है साधना एकाएक कोर्स ऑफ एक्शन. मैंने जैसे पहले भी जिक्र किया था कि सुबह जो अपन करते हैं सो करते ही हैं, पर मेरा हमेशा ध्येय ये रहता है कि भाई शाम को उसमें से कुछ चीजें या जैसे भी करके शाम को प्रैक्टिस की जाए, और तब जो उसको मौका मिलता है कुछ का एक्सपीरियंस करने का. सुबह ग्रुप सिचुएशन के अंदर अब एक्सपीरियंस तो ज्यादा यू नो कर पाना मतलब एक थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अलग अलग मतलब एक जो जो रिदम होती है वो केवल आपके हिसाब से नहीं होती है, इट्स एन एवरेज रिदम ऑफ द ग्रुप. तो मेरे मन में ये प्रश्न उठा कि भाई अच्छा अब जो है किस तरह से ये साधना को एक ऑर्गेनाइज किया जाए कि सीखते जो है वो तो सीख ही रहे हैं, बट साथ साथ अब जो है थोड़ा शरीर में अनुभव आना शुरू हो. और मजे की बात तो आज ही अपना डिस्कशन हो गया. तो इस संदर्भ में को सो प्रश्न ये है कि सुबह जो है वो तो है अपना 5 to 6:30 का जैसे वो चल रहा है. इंसिडेंटली सर विष्णु से मेरी परसों शाम को चर्चा हुई थी कल, और तो वो सैटरडे April 3rd तक चलने को वो अभी राजी है. हाँ, तो ये जस्ट एज अ तो अब उसके सो वुड अनुलोम विलोम बी और नाड़ी शोधन नॉट अनुलोम विलोम वुड नाड़ी शोधन बी द करेक्ट स्टार्टिंग पॉइंट फॉर पर्सनल साधना, और क्या उससे पहले रिक्विजिट है, और क्या उसके आगे किया जा सकता है, ये थोड़ा सा अगर. इवन बिफोर डूइंग नाड़ी शोधन व्हेनेवर यू स्टार्ट द प्रैक्टिस इवन इफ इट इज फॉर 5 मिनट्स डू सूक्ष्म व्यायाम जी. इवन इट इज फॉर 5 मिनट्स डू शुद्धि क्रिया एटलीस्ट वन शुद्धि क्रिया लाइक कपालभाती एंड देन यू स्टार्ट विथ अनुलोम विलोम. नेवर स्टार्ट योर अनुलोम विलोम विदाउट दिस 10 मिनट्स ऑफ प्रिपरेशन. Even though we have done this in the morning, but even when in the evening, then again we do some. Still do. Because kaisa hai, we are not living that lifestyle which is free of machinery around us. We are traveling by machine. We are working with machine. And we are not giving our body that mobilization that we are ready to practice the Nadi Shuddhi directly at any time. So that mobilization gives the true literal foundation which is required now to Nadi Shuddhi start. The Nadi Shuddhi itself becomes a foundation of the other processes. Yeah. That's the approach we should be having. Yeah. What should be the place of Agnisar Kriya and how many rounds? Place of Agnisar Kriya, I didn't get that. That means in the sequence, after Sukshma Vyayam, should we first do Agnisar? Along with Kapalbhati. After Kapalbhati or after Kapalbhati? Either you do before Kapalbhati or after Kapalbhati. They both are complementary to each other. Okay. Kapalbhati will improve and increment of result of this Agnisar Kriya will be seen. And if you are doing Agnisar first and you do Kapalbhati next, you will find that you are doing Kapalbhati better. Because in Kapalbhati, you are using the air as the pressure. And in Agnisar, you are using the vacuum as the pressure. So they both are complementary to the positive pressure and the negative pressure, which is taking place. So it really helps your circulation. And how many rounds of Agnisar?
Sir, it depends upon you. Okay. You can do three rounds minimum of 10 flapping to 15 flapping and go on training yourself to do maximum. Because Agnisar is a Kriya, there you can slightly go to the maximum nature. Agar aapki ability khali 10 karne ki hai, to zabardasti karke apne aap ko thoda 12 ki taraf le jao. But this should not be done in pranayam. Pranayam, it is better to do two less rather than doing two more. That's how it is to be understood. Yeah. Okay. Also, Sadhguru, what is the place of Surya Namaskar in the course of this sadhana? Is it along with Surya Namaskar? Acha. See, Surya Namaskar is purely an exercise. And if you are not doing Sukshma Vyayam and you are doing 2 rounds to 6 rounds of Surya Namaskar, that also is like a Sukshma Vyayam for you. Though Surya Namaskar is Sthula Vyayam, it's not Sukshma. Surya Namaskar is Sthula Vyayam. But if you feel like doing Surya Namaskar, add 5 minutes more to your routine. मैं आजकल तो नहीं कर पाता हूँ, लेकिन मैं एक बात कहता हूँ आपसे. दिस इज लाइक यू नो टेलिंग यू व्हाट आई यूज्ड टू डू. 5 मिनट्स ऑफ सूक्ष्म व्यायाम, 5 मिनट्स ऑफ सूर्य नमस्कार, एंड इन दैट 5 मिनट्स आई यूज्ड टू डू 12 to 16 सूर्य राउंड्स ऑफ सूर्य नमस्कार. आज हमसे नहीं हो पाता है, लेकिन एक वक्त था 10 साल पहले कि हम ये आसानी से कर लेते थे और पता नहीं चलता था. समवेयर यू हैव टू कीप योर. ये जब से मैं टीचिंग लाइन में आ गया, बिकॉज आई वॉज नॉट टीचिंग फुल फ्लेज प्रोफेशनली 10 ईयर्स बिफोर, एंड दैट टाइम प्रैक्टिस वॉज मोर. जब से टीचिंग में आ गया ना, तो प्रैक्टिस मार खा गई हमारी. एंड दैट हैज हैपेंड विद मेनी टीचर्स, एंड इट हैज हैपेंड विद मी ऑल्सो. बट आई शुड ऑल्सो टेक डिसीजन ऑफ टेकिंग प्रैक्टिस सीरियसली नाउ. So I used to do that in 5 minutes, and then after Surya Namaskar is done, then Shwasana Marga Shuddhi, Kapalbhati, and Agnisar used to be done. Or instead of Kapalbhati, I used to do Prana Prachardana Kriya and be ready for my pranayams. It's like that. एक वैद्य हैं, बड़े renowned वैद्य हैं, हैदराबाद के डॉक्टर राजू करके. तो उन्होंने ऐसा कहा कि सूर्य नमस्कार जो है, अगर 13 अपन कर सकें, तो वो क्या है, वो 13 अग्नि, यानी कि एक जठर अग्नि, 7 धातु अग्नि और 5 है भूत अग्नि, वो 13 जो है 13 को वो प्रज्वलित कर पाते हैं. अकॉर्डिंग टू हिम 13 मंत्र भी हैं उसके. 13 मंत्र भी है. हाँ, लोग 12 ही मंत्र बताते हैं, लेकिन जो 13वां मंत्र है, ओम श्री सवित्र सूर्य नारायण नमः, ये बोलते ही नहीं है कोई भी. अब जो पहला जो है ओम राम मित्राय नमः, दूसरा जो है ओम रीम रवये नमः, तीसरा जो है ओम रूम सूर्याय नमः, चौथा जो है ओम ह्रीम भानवे नमः, देन ओम ह्रौम खगाय नमः, ओम रह पुष्णे नमः, ओम राम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम रीम मरीचये नमः, ओम रूम आदित्याय नमः, ओम ह्रीम सवित्रे नमः, देन ओम रौम अर्काय नमः, एंड देन द 12th वन इज ओम रह भास्कराय नमः. ये करने के बाद में हम एंडिंग प्रेयर बोलते हैं, आदित्यस्य नमस्कारान ये कुर्वन्ति दिने दिने जन्मांतर सहस्त्रेषु दारिद्र्यम नोपजायते अकाल मृत्यु हरणम सर्व व्याधि विनाशनम. और फिर उसको बोलते हैं सूर्य पादो दकम तीर्थम जठरे धार्याम्य हम. ये तीर्थ लेने के बाद फिर हाथों को जोड़ लिया जाता है, ओम श्री सवित्र सूर्य नारायणाय नमः. ये 13वां मंत्र है, और ये 13वां मंत्र करने के बाद में सूर्य नमस्कार एकदम स्लोली, मानो जैसे हर पोजिशन में आप एक 5 सेकंड के लिए रुक कर आप कर रहे हैं, और उस तरह से वो 13वां राउंड भी आपको करना होता है. और ये 13वां राउंड खास करके आपके जठराग्नि के लिए ही होता है. ये सही कहा उन्होंने, बिल्कुल सही बात बताई, और इसका उल्लेख आपको आयुर्वेद में भी मिलेगा. इट इज देयर कि हाउ यू शुड स्टिमुलेट.
हाउ व्यायाम इज इंपॉर्टेंट फॉर स्टिमुलेटिंग जनरल जठर अग्नि, इट इज देयर। तो आज आपने पूछा और याद आ गया, तो बताने का मन हो गया, तो बोले चलो ठीक है बता देते। अच्छा, ये जो मंत्र है ये एट द एंड ऑफ ईच राउंड होता है, एट द बिगनिंग ऑफ ईच राउंड होता है, कैसे किए जाते? सी, इट डिपेंड्स अपॉन योर एबिलिटी एंड कंफर्ट। सही देखा जाए तो जैसे हमने सीखा और प्रैक्टिस की, एक मंत्र का उच्चारण किया और एक राउंड सूर्य नमस्कार किए, फिर एक राउंड जो नमस्कार मुद्रा में पहले पोजिशन में रहते हैं उसी पोजिशन में आपने मंत्र का उच्चारण करना है और परफॉर्म करना है। अब कई स्कूल ऐसे भी सिखाते हैं, हर एक पोजीशन में एक मंत्र, तो 12 पोस्चर्स हैं, तो 12 मंत्र आपको एक राउंड में कंप्लीट करने हैं। लेकिन जब आप वैसा करेंगे तो आप मंत्र का उच्चारण मानसिक ही कर पाएंगे, वाचा से नहीं कर पाएंगे। तो आपको यह ध्यान में रखना है कि उस समय आप मंत्र का उच्चारण मानसिक करें, वाचा से ना करें, बिकॉज यू कैनॉट डू टू थिंग्स टूगेदर, स्पीकिंग chanting and performing with the body, this cannot happen. Your breathing will get, you know, misaligned if you are doing that way. And breathing has a lot of importance in your performance of Surya Namaskar. So, better hai ki aap Namaskar Mudra mein ek mantra ka uchcharan kijiye, phir baki ke 11 position aap nikal lijiye aur phir khade ho jaiye. That way you can do. तो अभी आप लोग कितने राउंड कर रहे हैं वैसे सूर्य नमस्कार के? नहीं अभी तो मैं तो चार राउंड एक बार में चार या समटाइम छह, बट अभी अपने विष्णु के साथ तो ज्यादा मेरे ख्याल में नहीं हो रहे, ओकेजनली ही टीचेस। हाँ, बट सी विथ विष्णु और विथ मी इट इज ओनली लर्निंग प्रोसेस। You should decide a time for your own personal sadhana. And in that, you can plan a diary, writing it down properly, day-to-day practice, and noting it down. And that really helps. It is a wonderful way of doing it. Or you can plan your progress before, in hand, and then keep on performing according to what you have subjected yourself to. Ki hum itna aise se karenge. Aur jyada high claim ya jyada हाईफाई करने के लिए आप ज्यादा उसमें मत डालिए। आप जो है ना 30 मिनट्स का प्रैक्टिस प्लान कीजिए कि 5 मिनट ये करूंगा, 5 मिनट ये करूंगा, 5 मिनट ये करूंगा, एंड यू विल फाइंड दैट यू हैव ऑलरेडी टेकन 45 मिनट्स। हाँ, एंड देन यू कैन टेक 10 टू 15 मिनट्स ऑफ शवासन एट लास्ट। सो डिजाइन ओनली 30 मिनट्स एंड ट्राई टू मेक द प्रैक्टिस हैपन एंड यू विल डू जस्टिस टू योर प्रैक्टिस। अच्छा सर, में क्या प्राणायाम के बाद भी शवासन अनिवार्य है? नहीं, अनिवार्य नहीं है। अगर आप करना चाहते हैं तो आप करें, नहीं तो आप बैठ के शांत थोड़े 5 मिनट के लिए ऐसे खामोश बैठे रहेंगे, इवन दैट इज इनाफ आफ्टर प्राणायाम, बिकॉज प्राणायाम इट्सेल्फ इज लाइक यू आर ट्रेनिंग योरसेल्फ टू गो इनटू ध्यान। हमारे योग सूत्र में तो लिखा हुआ है, धारणासु च योग्यता मनसा। If you are doing pranayama, you are training and preparing yourself to do dharana, dhyana and samadhi. So it, there is a possibility that with the practice, with the pranayama practice itself, you have led yourself into a state of stability and silence. That is dhyana. So, agar आप बैठकर उसको सस्टेन कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो लेट कर आप करें। कई बार क्या होता है 15-20 मिनट आधा घंटा बैठकर किए तो फिर बैठा नहीं जाता, ऐसा बोलते हैं स्टूडेंट, तो नहीं बैठा जा रहा है तो लेट जाओ, कंप्लीटली फाइन। अच्छा, दैट मींस मेरे फादर एक बार पूछ रहे थे, क्या अनुलोम विलोम लेट के किया जा सकता है? हम बीमार जो रहते हैं उनको कराते हैं। अच्छा। हाँ, जो बीमार रहते हैं उनको कराते हैं, लेकिन वो बीमारी से उभरने के लिए, अगर आप स्वस्थ हैं तो आपको पीठ को परपेंडिकुलर ही रखना है। जो कायनात की जो ताकत है वो सब, जब आपका स्पाइन परपेंडिकुलर रहता है तभी वर्क करती है, जब आप उसको हॉरिजॉन्टल रखते हैं तब नहीं होता। तो ये पूरा फिजिकल हो गया, थेरापिटिकल हो गया, और ये जब हम बैठते हैं तो ये आप इसको आध्यात्मिक अभ्यास कह सकते हैं।
एक सेकंड ना, ए सोनू, हेलो, जरा इजा इधर आ जा। ये तुम्हारी लैला जो है बहुत परेशान कर रही है, ये वायर खींच रही है नीचे पीछे से। लैला हमारी पर्शियन कैट है, नई मेहमान है हमारे घर में, उसका नाम बच्चों ने लैला रखा हुआ है। ए इधर इधर बताओ। दिखाइए जरा। हेलो लैला, वेरी नाइस, वेरी नाइस कैट। येस्टरडे ओनली ही ब्रॉट, तो शी इज अ न्यू गेस्ट एट अवर होम, नाउ बिकमिंग अ पार्ट ऑफ अवर फैमिली। वंडरफुल वंडरफुल। या दिस इज हाउ द थिंग्स आर। Okay. So, Samir, to just summarize, any साधना का जो time एक राउंड है, उसमें it's best to begin with a little सूक्ष्म व्यायाम, if possible then a little सूर्य नमस्कार, stage one. Stage two, सम शुद्धि क्रिया, इधर कपाल भाति या अग्निसार, and then stage three we do अनुलोम विलोम, followed by either शवासन और सिंपल ऑब्जर्वेशन ऑफ ब्रेथ और मेडिटेशन। यस, ऑब्जर्वेशन ऑफ द ब्रेथ विल बी आइडियल सर। शवासन तो अल्टीमेट है, अगर आपको ऐसा शरीर ने कहा कि आपको शवासन करना चाहिए तो आप लेट जाओ, बट इफ यू आर डूइंग प्राण धारणा, अवेयरनेस ऑफ ब्रेथ, दैट इज रियली वंडरफुल, दैट इज मच मोर बेटर देन शवासन। यू कैन टेक द सपोर्ट ऑफ द वॉल, लेट योर बैक बी स्टिकिंग टू द वॉल एंड यू गो फॉर प्राण धारणा, इवन दैट हेल्प्स। तो प्राण धारणा एक बार दोबारा करवा दीजिएगा। नहीं अभी करेंगे, ट्यूसडे वी आर मीटिंग सो वी विल डू दैट अगेन।